दोस्तों, यह है इस दुनिया का सबसे खतरनाक मुर्गा। इस मुर्गा को पूरी दुनिया में गलुआ मणिपार के नाम से जाना जाता है। दोस्तों, इस मुर्गा ने बहुत से रिकॉर्ड बनाए हैं। यह मुर्गा आज तक कोई भी गेम कभी हारा नहीं है। यह मुर्गा किसी मुर्गे को 5 से 10 मिनट तक गेम खेलने नहीं देता था और इस मुर्गा से गेम खेलने के लिए लोग 100 बार सोचते